मुझे बहुत देर से हिचकी आ रही है, लग रहा है कोई बड़ी शिद्दत से मुझे याद कर रहा है। देखा, हाँ तुझे तो याद करेगा कोई। एनीवेज, हिचकी हमें तब आती है जब हम खाना इतनी जल्दी ठूसते हैं जैसे हमसे कोई छीन रहा हो, और इतना ठूसने के बाद हमारा पेट फूल जाता है, जिसकी वजह से हमारा डायफ्राम, ये वाला हिस्सा, दब जाता है और ऊपर नीचे नहीं हो पाता, जो सांस लेते वक्त ऊपर नीचे होता है, जिसकी वजह से हमारे लंग्स भी ठीक से काम नहीं कर पाते, जिससे हमारे गले में मौजूद ग्लोटिस मसल, जो सांस लेने में मदद करती है, वो भी अचानक से जल्दी जल्दी खुलना और बंद होना शुरू हो जाती है। बस यही झमेला है हमें हिचकी आने का।